ये छोटी सी गाय ट्रेन की पटरी पर एक गड्ढे को खोदती है, फिर उसी गड्ढे में एक मौसम्मी के पेड़ को लगा देती है। अब मौसम्मी के पेड़ पर पानी को डालती है। फिर धीरे धीरे मौसम्मी का पेड़ बड़ा होने लगता है और बहुत सारी मौसम्मी लगने लगती है। फिर गाय पेड़ से मौसम्मी को तोड़कर खाने लगती है। तभी एक दिन उसी पटरी पर एक ट्रेन आ जाती है और गाय ट्रेन को रोकने की कोशिश करती है, लेकिन ट्रेन मौसम्मी के पेड़ से टकरा जाती है और मौसम्मी का पेड़ टूट जाता है। फिर उसी टूटे मौसम्मी के पेड़ से एक छोटा मौसम्मी का पौधा उगाता है, लेकिन बेचारी गाय फिर भी रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।